हेलो फ्रेंड, आज मैं आपको अपनी इस वीडियो में विंडो एसी की टोटल सर्विस करना बताऊंगा कि हम कैसे घर पर अपने विंडो एसी को सर्विस कर सकते हैं और अपने पैसे बचा सकते हैं सर्विसिंग के लिए। दोस्तों, गाइड अंकल आपके लाइफ की कॉमन प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस के ऊपर वीडियो बनाते हैं और अपने लाइफ के एक्सपीरियंस को आपके साथ शेयर करते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और अपनी स्क्रीन पर बने बेल आइकन बटन को प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे जब भी कोई हम अपना नया वीडियो बनाएंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले आएगा। तो देखिए दोस्तों, ये मेरे पास जो है अपना विंडो एसी है घर पर, और ये एसी को मैंने ऑन किया हुआ है और कम से कम 5-10 मिनट हो चुके हैं। पर ये एसी जो है कोई भी कूलिंग नहीं कर रहा है, इसमें से कोई भी कूलिंग इफेक्ट नहीं आ रहा है। तो अब मैं इसकी जो है इसको डिसमेंटल करूँगा और इसको ओपन करके इसकी यूनिट को बाहर निकालूँगा और इसकी सर्विस करूँगा दोस्तों। तो मैंने ये सबसे पहले इसके जो कवर हैं फ्रंट में और इसकी जो फ़िल्टर मैश होती है उसको निकाल दिया है। और अब इस यूनिट को, विंडो के यूनिट को, मैं जो हाउसिंग होती है इसमें विंडो के अंदर जो हम इसको फिट करते हैं घर में, उससे जो है बाहर हम निकालेंगे। कभी कभी क्या होता है कि हमारी जो हाउसिंग है ये विंडो की काफ़ी टाइट होती है और चारों तरफ से जो है बिल्कुल कॉम्पैक्ट रखते हैं, जिससे कि ये प्रॉपर जो है लूजनेस ना रहे। तो ये एक्चुअली मेरा जो विंडो एसी है काफ़ी हाइट पे लगा हुआ है और क्योंकि इसमें हैवी वेट होता है, इसको सपोर्ट करने के लिए 2 लोगों की कम से कम ज़रूरत होती है। एक पर्सन से इसको नहीं लिफ्ट किए सकते हैं। तो मैं रिकमेंड करूँगा कम से कम 2 लोग जो हैं इसमें जो है एसी को निकालने में हेल्प करें, उसको निकालें। क्योंकि अगर एक बंदा इसको निकालेगा तो उसके बैक में स्ट्रेस वगैरह आ सकता है। तो एसी को पुल आउट करने से पहले, जो बाहर निकालने से पहले, चारों तरफ से सिक्योर कर लेते हैं कहीं से ये फंस तो नहीं रहा है। तो इसको स्क्रू ड्राइवर से हटा करके जो भी ऑब्स्टिकल्स है उसको निकाल करके, क्लियर करके, हम जो है फिर एसी को बाहर खींच लेते हैं इसके यूनिट को। और उसके बाद में प्रॉपर सपोर्ट करके इसको हम बाहर निकाल लेंगे और बाहर हम कहीं जहाँ पर इसकी सर्विस करेंगे उस जगह पे इसको जो है रख देंगे। तो ये मैंने यूनिट जो है अपना विंडो एसी का निकाला है। देखिए दोस्तों, आज मैं इसकी सर्विस करूँगा इसकी कम्प्लीटली। तो ये मेरा विंडो अंदर से काफ़ी गंदा हो गया है एसी, काफ़ी डस्ट है इसमें डिपॉजिट हो चुकी है। डस्ट कूलिंग कॉयल, हीटिंग कॉयल के ऊपर, कंप्रेसर्स के ऊपर काफ़ी हीट डस्ट बैठा हुआ है। तो अब मैं इसको क्लीन करूँगा। तो सबसे पहले क्लीन करने के लिए मैं ये ब्लोअर है, साइड ब्लोअर, इसको यूज़ कर रहा हूँ। ये ब्लोअर को मैं चारों तरफ से जो है क्लीन कर लूँगा। इसको जितनी भी डस्ट है इससे जो है मेरा सारा रिमूव हो जाएगा। जो ड्राई डस्ट है वो ब्लोअर द्वारा जो मैं इसको रिमूव कर दूँगा और क्लीन कर लूँगा अपने एसी को। जब मेरा सारा डस्ट रिमूव हो जाता है ब्लोअर से, ड्राई क्लीनिंग, देन आई यूज़ द वेट क्लीनिंग। तो वेट क्लीनिंग के लिए मैं पानी के पाइप को लगा करके वाटर से जो है पूरा वॉश कर लूँगा प्रॉपर। और जो मेरी जो हीटिंग कॉयल है बैक साइड में, जो जैसे हम कंडेंसर भी बोलते हैं, इसको क्लीन करते हैं वाटर से। और आगे जो है कूलिंग कॉयल, जो वेपोरेटर कॉयल है, इसको भी क्लीन कर लेंगे वाटर से। तो जो भी डस्ट वगैरह है इसको हम वॉश आउट कर लेंगे इसको प्रॉपर। वॉशिंग करते हुए ये इंश्योर करिएगा कि कोई इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम के अंदर जो है आपका पानी ना जाए, उसको प्रोटेक्ट रखिएगा, पानी उधर जाने से रोकिएगा। पैनल में जो कंट्रोल पैनल है एसी का, उसमें पानी जाने से बचाइए, या उस पर पहले पॉलीथीन बांध दीजिएगा जिससे कि उसके अंदर पानी ना जाए।
तो इन फर्स्ट स्टेज जब आपका पूरी तरीके से आप पानी से क्लीन कर लें, उसके बाद ये वायर ब्रश लेकर के उससे जो है अपनी जो है फिन्स वगैरह को क्लीन करिएगा। और जिस हिसाब से जिस डायरेक्शन में, वर्टिकल डायरेक्शन या नीचे से ऊपर की ओर ब्रश को जो है मूवमेंट रखिएगा। इसको जिग-जैग मत करिए, चलाइएगा ब्रश को, तो इससे फिन्स जो है डैमेज हो सकती हैं। तो क्लीन करते वक्त जो है वायर ब्रश को जो है हमेशा जो है अप डाउन या डाउन अप जो है इसको मूवमेंट रखना चाहिए और हमें जो है इसको क्लीन करना चाहिए। वी इंश्योर ऑल्सो कि जो ये थर्मोकपल रहता है, इसे हम कूलिंग सेंसर भी बोलते हैं, इसकी पोजीशन प्रॉपर रहे, क्योंकि ये टेम्परेचर को रीड आउट करके यही कट ऑफ ऑन कर जा है एसी की जो है कंट्रोल यूनिट को जो है। तो इसलिए इसकी पोजीशन प्रॉपर होना ज़रूरी है। एसी के बॉटम में कहीं भी जहां डस्ट लगा हुआ है, जमा हुआ है, उसको ब्रश से एक बार क्लीन करने के बाद में वाटर से जो है हम प्रेशर से जो है इसको क्लीन कर देंगे, जिससे ये डस्ट जितना भी है इसमें कंडेंसर्स के अंदर, फिन्स के ऊपर, सारा जो है क्लीन हो जाएगा। तो ये प्रॉपर क्लीनिंग करने का पर्पस एक ये भी है कि जब हमारा फिन्स और हीटिंग कॉइल्स और आपकी कूलिंग कॉइल्स दोनों प्रॉपर क्लीन होती हैं, तो इसमें कूलिंग एफिशिएंसी जब एसी की जो है बढ़ जाती है और एसी जो है इफ़ेक्टिवली काम करता है। ये जब आपका एक बार बैट वॉश करने के बाद में हम इसको दोबारा से ब्लोअर चलाएंगे एयर का, जिससे कि जो भी इसके अंदर वाटर है वो वाटर जो है ड्राई हो जाए और वहाँ से जो है निकल जाएगा इसी वजह से। तो आफ्टर बैट वॉशिंग पानी से क्लीन करने के बाद में एक बार ब्लोअर ज़रूर चलाइएगा, जिससे कि जो पानी है अंदर जो भी जमा है, अगर इलेक्ट्रॉनिक्स पैनल्स के अंदर, इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट के अंदर या कहीं वायरिंग के ऊपर डिपॉजिट है, तो वो वहाँ से हट जाएगा, निकल जाएगा। उसके बाद में हम जो है एसी की गैस को चेक करेंगे, एसी को चेक करेंगे। चारों तरफ से जो है पानी को बिल्कुल तरीके से ब्लो आउट कर दीजिएगा कि कहीं पानी ना रहे और उसको एसी को ड्राई कर लीजिएगा। क्योंकि अभी मैंने पानी से धोया था एसी को, तो अब मैं इसके अंदर थोड़ा लुब्रिकेशन करूँगा। फ़ैन की जो शाफ्ट है इसकी, उसके बुशेस वगैरह पर थोड़ा सा ऑयल लुब्रिकेशन करूँगा, जिससे कि जो अगर उसमें पानी चला गया हो मोटर वगैरह के बेयरिंग में, तो वो वहाँ पे साउंड क्रिएट ना हो और वो स्मूथ रनिंग रहे फ़ैन। देखिए दोस्तों, ये एसी का जो है पोर्ट होता है, सक्शन पोर्ट। इस पोर्ट के द्वारा जो है हम एसी की जो है प्रेशर को चेक करते हैं और जहाँ से जो है हम गैस की फिलिंग करते हैं। तो ये मेरे पास जो है कंप्रेसर यूनिट है, जिससे मैं वैक्यूमिंग या हाई प्रेशर डेवलप करता हूँ। इससे मैं जो है इसको टेस्ट करूँगा अपने एसी को कि कहीं लीकिंग तो नहीं कर रहा है। अब मैंने जो है इसकी लाइन में, जहाँ सक्शन लाइन है, जहाँ टेस्ट करते हैं, इस पर मैंने हाई प्रेशर डेवलप कर रहा हूँ। जहाँ एयर मैंने डाला हुआ है, प्रेशर मैंने डेवलप किया हुआ है, और मैं चेक करूँगा कि मेरा जो है एसी कहीं से लीकिंग तो नहीं है, क्योंकि इसके अंदर जो है गैस निकल गया है और तो कोई ना कोई लीकिंग तो ज़रूर होगा इसके अंदर। तो वो लीकिंग कहाँ से हो रहा है उसको आइडेंटिफाई करने के लिए मैं सॉप वाटर लेता हूँ, जो फोम वगैरह होता है सॉप का, उससे जो है जहाँ भी जितनी भी जॉइंट्स हैं ब्रेजिंग किए हुए, ये जो कूलिंग कॉइल के पास, हीटिंग कॉइल के पास, उन सभी जॉइंट्स को मैं सोप, ये फोम जो है, झाग है, उनसे जो है चेक कर लेते हैं, इंश्योर करते हैं कि कहीं से जो है एयर तो नहीं आ रहा है, कहीं से बबल तो नहीं आ रहे हैं, कहीं से लीकेज तो नहीं है। देखिए दोस्तों, ये अब मैं जो है चारों तरफ से इसको चेक कर रहा हूँ। ये कूलिंग कॉइल की तरफ भी मैं फोम जो है आपके झागों से चेक कर रहा हूँ।
और ये देखिए यहाँ पे मेरे को कुछ साउंड क्रिएट हो रहा था, जहाँ से हवा निकलने के लिए, और जहाँ पे जब मैं ये झाग, साबुन की झाग से जब मैं इसको चेक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे कुछ एयर जो है बाहर निकल रही है, जहाँ से एक पिन होल टाइप का लीकेज है। तो अब मुझे जो है लीकेज जो है इसके अंदर आइडेंटिफाइड हो चुका है। अब मैं इसकी ब्रीजिंग करूँगा इस जॉइंट को जहाँ से ये लीक हो रहा है। तो बिफोर ब्रीजिंग ऑफ द वेल्डिंग और डूइंग वेल्डिंग वर्क, हम इसके जो वाल्व है सक्शन पोर्ट का, इसका वाल्व निकाल लेते हैं, क्योंकि जब हम इसकी हीटिंग करेंगे तो इसके अंदर जो है गैसेस जनरेट हो सकती हैं, मतलब प्रेशर डेवलप हो सकता है, तो इसको हमने निकाल दिया है। अब हम इसकी जो है ब्रेजिंग करेंगे इस पॉइंट की, यहाँ से ये लीक कर रहा था, और इसको ब्रेजिंग रॉड से जो है इस जॉइंट को जो है हम प्रॉपर जो है ब्रेस कर देंगे, जिससे इसको लीक में जो है हॉट गन जो आती है आपके हैंड, छोटी टॉर्च आती है हीटिंग रॉड, उससे जो है मैं ब्रेजिंग कर रहा हूँ। और ब्रेजिंग रॉड जो आती है ये सिल्वर ब्रेजिंग रॉड, उससे जो है इसमें मटेरियल फिल कर देती है। कुछ दिन तक जब मैं हीट करूँगा तो ये मटेरियल जो है अपने आप जो है हीट हो करके फ्लो हो करके कवर कर लेगा एरिया को, और मेरा जो है जॉइंट जो है फिल हो जाएगा। हीटिंग प्रॉपर होनी चाहिए। देखिए मेरा मटेरियल जो है चारों तरफ फैल गया है और मेरा ब्रेजिंग हो चुका है। अब मैंने इसे दोबारा जो है इस जगह पर मैंने जो है प्रेशर डेवलप करके चेक कर रहा हूँ उसको, और ये प्रेशर मैंने लगभग जो है लॉक किया हुआ है 10 मिनट तक, और कोई लीकिंग नहीं आ रहा है, प्रेशर ड्रॉप नहीं हो रहा है। और मैं इसको दोबारा से जिस जगह मैंने ब्रेजिंग किया था इसको, उस जगह दोबारा से चेक कर लेता हूँ उसको पानी से और सोप की झाग से। तो देखिए अब मेरा कोई लीकिंग नहीं है वहाँ पे आइडेंटिफाई है, यानी कि मेरा जो लीकिंग का प्रॉब्लम था वो लगभग जो है सॉल्व हो चुका है, कोई लीकेज नहीं है यहाँ पर, यानी कि मेरी ब्रेजिंग ठीक हुआ है। अब मैं जो है इसको जो है, क्योंकि मैंने प्रेशर अंदर डेवलप किया था, तो उस प्रेशर को निकाल देता हूँ, गैस को जो है जितनी भी अंदर एयर ट्रैप गैसेस हैं, एयर है, वो मैं इसको जो है बाहर सक्शन द्वारा जो है निकाल दूँगा सक्शन लाइन से। जिससे एक्चुअली क्या होता है कि एयर जो होती है वो कंप्रेसिबल नहीं होती है, उससे जो है उसकी रेफ्रिजरेंट के साथ में मिक्स करके हो जाती है, तो उससे जो है कूलिंग एफिशिएंसी एसी की कम हो जाती है। तो सबसे पहले हम इसे 5 से 10 मिनट उसकी सक्शन करेंगे, उसमें से जो भी एक्स्ट्रा एयर है वो हम बाहर निकाल देंगे। अब इसके साथ में लाइन के साथ में सक्शन लाइन के साथ में मैंने जो है ये आपका रेफ्रिजरेंट जो गैस है वो मैंने लाइन जोड़ दी है सिलेंडर के साथ, और मैं धीरे धीरे इसके अंदर फ्रीऑन 22 गैस जो है F22 गैस इसमें फिल कर रहा हूँ। इसको सिलेंडर के पोर्ट को मैं धीरे धीरे ऑन करूँगा, धीरे धीरे क्लोज़ करूँगा, और ये मेरे अंदर गैस जा रही है। अब मैं एसी को ऑन कर दिया है, जैसे ही मैं ऑन करूँगा तो ये इसके अंदर जो है गैस जो है अंदर सक्शन करना शुरू कर देता है, और मैं धीरे धीरे चेक भी करता रहता हूँ कूलिंग एसी की, ये कूलिंग बढ़ रही है नहीं बढ़ रही है। और देखिए तो मैं धीरे धीरे जो है इसको एसी के अंदर गैस चार्ज करूँगा, अंदर गैस छोड़ूँगा। ये काम बहुत ही स्लोली करना चाहिए, कोई जल्दबाजी नहीं, धीरे धीरे डालना चाहिए गैस को। ये जब हम गैस अंदर डालते हैं तो इसके अंदर लिक्विड फॉर्म में होती है गैस, और ये जाते हुए जो है नज़र आती है आपको, एक ब्लो करती है इसके अंदर ग्लास में से। थोड़ा गैस छोड़ने के बाद में हम एम्पियर तो नहीं है, तो ये गैस फिलिंग करने के बाद में मैंने अपने एसी को फिट कर दिया है और ये चला के देख रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों मेरा रूम टेम्परेचर अभी पहले 30 था, अब 26 डिग्री हो चुका है, और ये काफ़ी जो है अच्छी कूलिंग कर रहा है और वर्किंग प्रॉपर हो रही है। तो इस तरीके से मैंने अपने घर पे स्वयं आपकी सर्विस कर ली और अपने पैसे बचा लिए हैं सर्विस करके। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक एंड गिव योर कमेंट्स एंड सब्सक्राइब दिस चैनल। थैंक्स यू।